नमस्कार, आप देख रहे हैं इंडिया न्यूज P9। नीमच। बीते दिनों हुई तेज बारिश के चलते नदी के तेज बहाव में पाइप लगाकर बनाई गई पुलिया बह गई। दरअसल दशहरा मैदान स्थित कायाकल्प योजना के तहत वर्ष 2024 में दशहरा उत्सव के पहले अवध मार्ग पर सीसी सड़क बनाई गई थी और पुलिया व उससे आगे की सड़क का काम इसी वर्ष जनवरी महीने के दौरान किया गया, जिसमें दशहरा मैदान से कुछ दूरी पर बरखेड़ा कामलिया रोड पर सीमेंट के पाइप द्वारा वैकल्पिक रूप से पुलिया बनाई गई थी। बीते दिनों हुई तेज बारिश में पुलिया के पाइप बह गए। पुलिया के स्थान पर गड्ढा होने से मुख्य सड़क पर सूचना बोर्ड नहीं लगाए गए, जिसके चलते वाहन चालक के साथ कभी भी हादसा हो सकता है। जावद से संवाददाता महमूद हुसैन की रिपोर्ट।